और ये दुनिया का निज़ाम बड़ा ही अजीब देखा है मैंने बड़ा अजीब देखा है हर बंदा माल बटोरने में लगा हुआ है माल समेटने में लगा हुआ है ये बड़ा अजीब नज़ारा है हर बंदा माल और दौलत इकट्ठी करने के चक्करों में गए किस लिए खाली हाथ जाने के लिए, जाना तो खाली हाथ है कुछ नहीं साथ लेके जाना तो जो अमल, अमल हमने इकट्ठे करने थे वो हम भूल गए और भाई हमारा मकसद जो है ना वो खाना पीना नहीं है वो मौज मस्ती करना नहीं है इंसान की तख्लीक़ का मकसद बहुत बड़ा है ये इंसान वो है कि जिसको ज़िक्र करने के लिए अल्लाह इज़्ज़त ने पहले चार कस्में खाई हैं व तीन व जैतून व तूर सी नीन फिर फरमाया लक़द खलकन इंसान फ़ी अहसन तकबी लेकिन अफसोस इंसान अपनी तख्लीक को भूला बैठा है दुनिया में आने का मकसद भूला बैठा है, तो बताएं ना मेरे भाइयों क्या करेंगे हम इस दुनिया से जब हम जाएँगे क्या होगा हमारा कोई कोई हमारे पास अमल नहीं है किसी किस्म का अमल नहीं है ना नमाज़ ना कुरान ना इबादत ना नफल कुछ भी नहीं है हमारे पास लेकिन फिर भी हम बड़े ही सुकून से बड़े इतमान से फिर रहे हैं नहीं जी जब कब्र आएगी देखा जाएगा हैं जी क्या देखेंगे हम कब्र के लिए तो हमारे पास कोई तैयारी नहीं, या नहीं है यार, हैं कभी सोचा है? कि जब हमें कब्र में उतारा जाएगा मनोमट्टी के नीचे हमें दबा के आ जाएंगे फिर कोई नहीं बनेगा हमारा आज जिस औलाद के लिए जिनके लिए हम हर चीज़ भूले बैठे गए हलाल हराम की तमीज़ के बगैर इकट्ठा करी जा रहे हैं मरने के बाद वो भी हमारे साथ नहीं है ऐसे ही है ना मरने के बाद तो वो भी नहीं खड़े होते भाई वो ये नहीं कहते कि जनाब चलो अभी इसको दफनाया नीचे अकेला है कोई बंदा नहीं है कोई खिड़की नहीं है कोई दरवाज़ा नहीं है कोई रोशनी का इंतज़ाम नहीं है कोई पंखा नहीं लगा हुआ चलो आधा पौना घंटा बैठ जाते हैं यहाँ पर बाद में चले जाएंगे कि इसका दिल लग जाए नहीं दफना के फ़ौर चले जाएँगे तो फिर क्यों ना उस कुरान का सहारा लिया जाए जो कुरान मजिद की एक सूरत है हदीस मुबारक का मफहम है ये कि एक कुरान मजीद की सूरत ऐसी सूरत है कि उसको तिलावत करने वाला बंदा जो बायदगी के साथ उसको तिलावत करता है कयामत का दिन होगा वो बंदा होगा रब की ज़ात होगी और दरमियान में वो सूरत पर्दा बन के खड़ी होगी और यह हदीस के अल्फाज हैं जिसका मफहूम है कि वो सूरत तब तक वहाँ से नहीं हटेगी जब तक अपने पढ़ने वाले की वो बख्शिश नहीं करवा लेगी वो खड़ी रहेगी वो बख्शिश करवा के वहाँ से जाएगी क्या ताला जब तक इसको माफ़ नहीं ना फरमा देता मैं यहाँ से नहीं जाने वाले तो फिर पूछा गया कि यारसोल्ला वह सूरत कौन सी है तो फिर हज़ू बागरे सलाम ने इशाद फरमाया कि वो सूरत है तबार कल्ला जबिया दिल मुल्क सुरह मुल्क इसको तिलावत करने वाला बंदा जब क़यामत वाला दिन रब के हजूर हाजिर होगा तो ये सूरत दरमियान में पर्दा बन के खड़ी हो जाएगी जब तक बख्शिश नहीं ना करवाएगी तब तक वहाँ से हटेगी नहीं तो मेरे भाइयों हकीक़त बात है आज हम दुनिया के मज़ों में मस्त हुए पड़े हैं हमें आख़रत भी भूली हुई है हमें कब्र भी भूली हुई है हमें हर हशर हशर का दिन भी हमें भूला हुआ है तो क्या बनेगा हमारा यार क्या करेंगे हम उस दिन जब हमारे पास कुछ नहीं होगा